फातिहा। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على الرسول الثقلين محبوب رب المشرقين المغربين جد الحسن والحسين أبو القاسم محمد والأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر صلوات پڑھے محمد والے عزیزان محترم بھاونگر امام بارگاہ کی پہلی مجلس بولے محفل بولے دس رجب 1442 ہجرا 2021 کی یہ میری تقریر ہے دس رجب ہے آج گزر گیا دن اور 10th رجب یہ اتنی امپورٹنٹ ڈیٹ تھی کہ آج اس امام کی ولادت کی تاریخ ہے تھی کہ جو سلسلے امامت کا نواں وارث ہے رسول کا اور آپ کا نام محمد تھا بارہ اماموں کے جو نام ہیں اس کا کیلنڈر ایسا ہے کہ امام علی کا نام چار مرتبہ ریپیٹ کیا گیا بارہ اماموں میں 12 امامس میں علی 4 امامس کے نام ہیں محمد 3 امام کے نام ہیں حسن 2 اماموں کے نام ہیں حسین جعفر اور موسیٰ یہ نام کو ریپیٹ کیا نہیں گیا ہمارا پہلا امام علی ہے چوتھا امام علی ہے آٹھواں امام علی ہے دسواں امام علی پانچواں امام محمد ہے نواں امام جس کی آج ولادت ہے وہ محمد تھے اور زمانے کے امام کا نام بھی محمد ہے اور سیکنڈ امام امام حسن اور گیارہویں امام حسن تھے نام کو اس طرح رکھا گیا دیکھیں نام کوئی دنیا والوں نے نہیں رکھا اللہ نے رکھا سارے نام اللہ کی طرف سے لوح محفوظ سے دنیا میں آئے تھے اینیا تو میں نے تقریر کا آغاز ایک مشہور اینڈ ویری ویری ریکمینڈیڈ سورہ سورہ کوثر بہت شارٹ سورہ ہے 3 آیتوں پہ سورہ یہ لیکن اس سورہ کے بارے میں کہا گیا کہ اگر کسی کو اولاد نہیں اور وہ کثرت سے سورہ کوثر کی تلاوت کرے تو اس کو اللہ اولاد عطا کرتا اولاد کے لیے بہت اچھا سورہ ایک چیز دوسری چیز یہ سورہ کی یہ سورہ مکی ہے مکے میں آیا تھا اور یہ سورہ بالکل ابتدائی زمانے میں آیا تھا سٹارٹنگ میں جب اسلام 5 سال کا تھا مکے میں 13 ایئرس میں آج پوری نوے امام کی ہسٹری پڑھنے والا ہوں اس لیے کہ ان کی ڈیٹ تھی اس لیے انہی کا ذکر کروں گا یہ سورہ مکی ہے اور جب اسلام 5 سال کا تھا تو اس وقت یہ سورہ نازل ہوا تھا یہ سورہ اس وقت نازل ہوا کہ جب مادر حسنین شہزادی کونین بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا جب بی بی کی ولادت ہوئی تو یہ سورہ نازل ہوا ولادت کے بعد ولادت سے پہلے نہیں ولادت کے بعد نازل ہوا 20 جماعت ثانی کو آپ کی ولادت ہے تو اس وقت یہ سورہ نازل ہوا تھا میں وہ ڈیٹیل میں نہیں جا رہا سورہ اس لیے نازل ہوا تھا کہ اس سورے میں سورہ آنے سے پہلے ریزن کیا تھا وجہ کیا تھی سورہ نازل ہونے کا اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ جب شہزادی کی ولادت ہوئی تو
मक्के के जो काफिर और मुशरिकीन थे उन लोगों ने मुसलमानों से यह कहा था कि तुम्हारा रसूल अबतर हो गया, इसलिए कि उनको बेटी पैदा हुई और जनरेशन नस्ल जो चलती है वो लड़के से चलती है, और आज भी हमारी नस्ल चलती है लड़के के साथ। तो तुम्हारे रसूल को बेटी पैदा हुई इसलिए अब नस्ल रसूल खत्म हो गई, अब तुम्हारे रसूल के बाद तुम लोग कहां जाओगे, नस्ल तो नहीं रहेगी, जनरेशन तो नहीं रहेगा, बेटा उनको कोई नहीं है, अब क्या होने वाला है, तुमको पलट के फिर काफिर बनना है। तो इस तरह के ताने दे रहे थे, इस तरह के अल्लाह के रसूल के बारे में बोल रहे थे कि वो अबतर हो गया, अबतर हो गया। तो अल्लाह के रसूल को हर्ट हुआ, तकलीफ हुई, दिल को तकलीफ हुई, अल्लाह ये कैसे बर्दाश्त करे कि हबीब को तकलीफ हो जाए। अल्लाह ने पूरा सूरा भेज दिया, सूरा भेज के कहा मेरे हबीब हमने आपको कौसर दिया है। वादा अल्लाह का था, आप सोचो मैं क्या बोल रहा हूं, वादा अल्लाह का, और अल्लाह का वादा हमेशा सच होता है, और मोमिन का वादा भी ऐसे होना चाहिए। अगर आप भावनगर में किसी से कोई चीज का वादा कर रहे हैं ना, प्रॉमिस कर रहे हैं, अहद कर रहे हैं, ओके, तो अब करना है वो, या वादा मत करो। मोमिन की पहचान बताई गई, देखिए मैं बगैर पैगामों बगैर मैसेजेस के मजलिस नहीं पढ़ता, तो पहली चीज जो सीखना है ना, जब भी किसी से कोई तुम्हारे पास हेल्प के लिए, मिसाल के तौर पर हेल्प के लिए आया, तो मतलब ओके इंशाल्लाह मैं करूंगा, जहन में तुम्हारे क्या है, करना ही नहीं है इसके साथ, वो हराम है। अगर तुम वादा कर रहे किसी से तो यू हैव टू डू इट, अदरवाइज आप स्ट्रेट बोल दो कि मोहब्बत से बोल दो कि मैं नहीं कर सकता, लेकिन अगर प्रॉमिस करो तो अल्लाह हमेशा जब भी कोई वादा करता पूरा करता, उसका वादा हमेशा, और मासूमीन का भी तरीका यही है कि अगर प्रॉमिस करेंगे तो दे विल डू इट। इसमें इंतहा से ज्यादा सवाब है, इंतहा से ज्यादा सवाब है अगर तुम किसी मोमिन के लिए वादा करें और पूरा करें। यानी अल्लाह ने वादा किया कि मेरे हबीब हमने आपको कौसर किया, मैं डिटेल में नहीं जा रहा, कौसर, और ऐसा अल्लाह ने उस वादे को पूरा किया, ऐसा पूरा किया कि जिन जिन लोगों ने रसूल को अब तक बोला था, अबू जहल, अबू लहब, उद्वा, वलीद, खालिद, अबू सुफियान जैसे मक्के के वो जो बड़े बड़े टेररिस्ट थे ना, वो लोग, उन लोगों ने कहा था कि तुम अबतर हो गए। आज क्या हुआ, अगर कोई अबू जहल का बेटा मौजूद है भी अगर भावनगर में, तो बोलता है मैं अबू जहल का बेटा हूं। मैं क्या बोल रहा है, कोई बोलता है मैं अबू लहब का बेटा हूं, कोई नहीं बोलता, है भी तो नहीं बोलते। और अल्लाह का वादा ऐसा पूरा हुआ कि आज पूरी दुनिया में औलाद फातिमा मौजूद है, कौसर, अल्लाह ने कहा कि कसीर औलाद हमने दिए तुमको, और अल्लाह ने पूरा किया। तो ये सूरा नाजिल हुआ मक्के में, और पहला, प्लीज, पहले सूरे कौसर की तफसीर बनकर जो सामने आए ना, वो मौला हसन थे। 15 रमजान 2 हिजरी इमाम हसन अलैहिस्सलाम की विलादत जब हुई तो उस वक्त ये सूरे कौसर की तफसीर पूरी हुई, पहला कुरान मजफूर, ये सूरे का वादा जो अल्लाह ने किया वो पहला वादा उस वक्त पूरा हुआ जब मौला हसन पैदा हुए। और इसीलिए आप देखोगे सारे इमाम, इमाम हसन से लेके जमाने के इमाम तक, इवन दुश्मन भी आपको क्या पुकारता था, यबना रसूल अल्लाह, यबना रसूल अल्लाह, ने रसूल अल्लाह के बेटे दुश्मन थे। इवन उमर साद करबला में मौला हुसैन को जो एड्रेस कर रहा था वो यही कह के कर रहा था यबना रसूल अल्लाह, इन रसूल के बेटे, हर इमाम को यबना रसूल अल्लाह कहा गया। ये है सूरह कौसर की तफसीर कि हर इमाम जो है हमारा रसूल का बेटा। नवे इमाम भी उसी अंदाज से, नवे इमाम, अब आप इनके बारे में सुने कि 9th इमाम जो है हमारे सारे इमामों में, यानी इमाम अली से लेके 12वें इमाम को छोड़ दे, उनकी एज तो बहुत है, इमाम अली से लेके 11वें इमाम तक, ये जो 11 इमाम है इसमें जो सबसे ज्यादा यंगेस्ट इमाम है, यंगेस्ट इमाम कमसिन, वो 9वें इमाम है। सिर्फ 25 ईयर्स की आपकी एज थी जब आप शहीद हुए। मैं आपको हिस्ट्री बता रहा कि हमको मालूम होना कि कौन सा इमाम कैसा रहा। 9th इमाम जो है इमाम मोहम्मद तकी जवाद अलैहिस्सलाम, ये सबसे यंगेस्ट थे, 25 साल में शहीद हुए। सेकेंड यंगेस्ट कौन थे, आप ही के बेटे हमारे 11वें इमाम, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम, वो ऐसी सलवात मत पढ़ो, बाबा के बलम सलवात पढ़ेंगे। तो
सेकेंड यंगेस्ट इमाम जो 29 ईयर्स के, 28 साल या 29 साल, वो 11वें इमाम है, 9वें 10वें इमाम के बेटे। थर्ड यंगेस्ट कौन है? 9वें इमाम के बेटे हमारे 10th इमाम, इमाम अली नखी अलैहिस्सलाम, वो 40 ईयर्स में शहीद हुए। सबसे ज्यादा एज जो हुई इमामों में वो छठे इमाम की एज है 65 ईयर्स, और इमाम अली और अल्लाह के रसूल 63 ईयर्स के थे। तो इस तरह हर इमाम से सबसे ज्यादा यंगेस्ट इमाम जो है वो 9वें इमाम है, 25 साल के अंदर। लेकिन इमामत जो है, इमामत में सबसे कम इमामत, सबसे हाँ कम इमामत 11वें इमाम के पास थी, सिर्फ 6 बरस अब इमाम है। जाहिरी तौर पे बोल रहा, 54 हिजरी में 10वें इमाम की शहादत है और 60 हिजरी में 11वें इमाम की शहादत, 6 ईयर्स आपकी इमामत थी। बरस मैं एक हल्का सा कैलेंडर आपको स्टार्टिंग में बता रहा कि इमाम के बारे में हमको जो जानना है तो क्या हिस्ट्री है। इमाम की, इनके बाबा का इनका नाम मोहम्मद रखा जब विलादत हुई। इनकी विलादत 10 रजब 95 हिजरी में हुई। 95 हिजरी 10 रजब में 9वें इमाम की विलादत होती है, और ये विलादत है मदीने मुनवरा में। अल्लाह हमको मदीने की ज़ियारत नसीब करे इंशाल्लाह। 10वें इमाम की, 9वें इमाम की विलादत है मदीने मुनवरा 10 रजब। अच्छा, मैं एक बात और आपको बता दूं, 14 मासूमीन में, मैं सिर्फ हिस्ट्री पढ़ रहा था कुछ नहीं, 14 मासूमीन में अल्लाह के रसूल, बीबी और 11वें इमाम तक, ये जो 13 मासूमीन है, सारे के सारे 13 मासूमीन या मक्के में पैदा हुआ या मदीने में पैदा हुआ। फिर बोल रहा, 14 मासूमीन में 13 मासूमीन, उनकी सारी की बर्थ जो है वो मक्का है या मदीना है या इन बिटवीन मक्का और मदीना, बीच में मक्का मदीने के बीच में अभा एक जगह है, वहां पे भी पैदा हुआ। सारे के सारे, सिर्फ एक इमाम है जो सामने में हुआ, वो हमारा 12वां इमाम है। मैंने 10वें इमाम की जो मदीसें पढ़ी है उसमें मैंने इसकी डिटेल बोली थी, आज नहीं बोल रहा। 9वें इमाम मदीने में मुनवरा में पैदा हुए, आपके बाबा इमाम अली रजा गरीबुल गुरबा आपके बाबा ने। अच्छा, 8वें इमाम को 9वें इमाम की विलादत जो हुई वो 46 ईयर्स के थे। 8वें इमाम जब 46 ईयर्स के, वो वेरी लेट पैदा हुए, बहुत ही लेट पैदा हुए, 46 ईयर्स के की एज में आप पैदा हुए। 8वें इमाम की एज 46 ईयर्स की थी। उस वक्त के जो लोग थे, लोग ये बोल रहे थे कि अब 8वें इमाम की नस्ल खत्म हो जाएगी, इनको कोई बेटा नहीं। लेकिन अल्लाह का वादा था, पूरा हुआ वादा। 46 ईयर्स की जब आपकी एज हुई तो 9वें इमाम पैदा हुआ, और जब 8वें इमाम की शहादत हुई तो उस वक्त हमारे 9वें इमाम 6 या 7 बरस के थे, या 8 बरस, ही वॉज वेरी यंग 6-7 बरस के थे। 9वें इमाम की माँ का नाम है सबीका खातून, सबीका। इसीलिए हमारे पास हुक्म क्या है कि इमामों की माओं के नाम पे अपने बच्चों के नाम रखो, मासूमीन के नाम पे नाम रखो। प्रॉब्लम हमारे पास ये है कि हम मॉडर्न नाम के चक्कर में, कोई अच्छा नाम हो लेटेस्ट, क्योंकि मेरे पास भी फोन आते कि मौलाना कोई नाम बताओ, मैं तो कभी बताते नहीं कोई मॉडर्न नाम, मैं मासूमीन के नाम बताता हूं। हमेशा हम मॉडर्न नाम के चक्कर में मत रहो। पूरा बैचलर्स मेरे सामने, लड़की पैदा हुई नरजिस रखो, जमाने के इमाम की वालदा का नाम, बरकत होती है उससे। जहरा नरजिस रखना, सबीका रखो, समाना रखो ये। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, आप बोलेंगे यार पुराने नाम है, नया नाम चाहिए। कुछ नए और पुराने नाम के चक्कर में मत पड़ो। अगर तुम चाहते कि तुम्हारी लड़की की जिंदगी में बरकत हो, तुम चाहते हैं कि उस लड़की की जो रहमत अल्लाह दे रहा वो हो, तो मासूमीन के नाम पे नाम रखोगे तो अल्लाह तुमको फायदा करेगा। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। लोग फोन करके पूछते हैं कि मौलाना 10:18 और 18 सेकंड पे मुझे बेटा पैदा हुआ या बेटी पैदा हुई, तो आप स्टार्स को देख के नाम दो। हमारे, फिर बोल रहा मैं, हमारे पास स्टार्स का कोई तसव्वुर नहीं है। अगर कोई आपको बोलता है कि सितारों को देखो, मैं हमेशा उनको यह बोलता
कि तुम 10:18 18 सेकंड पर सितारा देखो मैं। अरे यार तुम उसका नाम क्यों नहीं रखते जिसके दरवाजे पे सितारा उतरा? नहीं गलत बोल रहा मैं, उनसे नाम लो ना जिनके दरवाजे पे सितारा। हमारे पास स्टार्स का चाहिए हिंदुइज्म में और दूसरे जगहों पे, हमारे पास नहीं है ऐसा। मैं जिम्मेदारी से बोल रहा, 4 दिन हूं भावनगर में भी इंशाल्लाह। स्टार्स का हमारे पास चक्कर ही नहीं, स्टार्स का कोई इल्म नहीं। हमको अल्लाह पे भरोसा करना है, इमाम पे भरोसा करना है। अगर तुम स्टार्स के चक्कर में जाओगे ना, हॉरोस्कोप देखेगा कि तुम्हारा स्टार क्या बोल रहा है, उसका स्टार क्या बोल रहा है। स्टार बोलता बोलता नहीं, याद रखो, स्टार कुछ नहीं बोलता, वो बोलता है कि जिसके हुक्म से सितारा चलता है। अब मेरे को एक और बात याद आ गई आपके लिए, बोल आप थोड़ा बेदार करने के लिए मैं ये बातें कर रहा। देखिए एक चीज है, कोविड में खामोश नहीं रहना है, मास्क लगाना है। कोविड में ये बोला नहीं गया कि तुम बोलो ही मत, बोल सकते जितना चाहे बोल सकते, मास्क लगा के डिस्टेंसिंग मेंटेन करो, लेकिन आप खामोश बैठ के महफिल नहीं सुनना। मैं आपको स्टोरी वो पूरी गुड यार, चलो बेदार तो हो गया ना। अब स्टार्स के बारे में सुनना चाह रहे ना, तो जब भी कोई पूछ रहा ना सितारे के बारे में बोलूं। अब मैं सितारा बोले तो एक बात और याद आई, जंगे खैबर हो रही थी, जंग नहीं पड़ा, सितारे के बारे, स्टार के बारे में बोल रहा। जंगे खैबर में एक मशहूर वाकया इमाम अली का, कि मौला अली ने अलम को पत्थर पे गाड़ा था, याद है ना? इसलिए कि एक शेर भी है कि पत्थर पे किसने अलम को गाड़ा। बार मौला अली की एज क्या थी उस वक्त? 22-23 ईयर्स की एज थी, वेरी यंग। अली तो हमेशा यंग रहते थे, जब अली वाले यंग रहते तो अली नहीं रहेंगे यंग। मैं आपकी तारीफ कर रहा, सलमान 250 ईयर्स में यंग थे यार, आप इमेजिन करो 250 साल की एज थी, बट ही वॉज वेरी यंग। तो मौला तो यंग ही, तो मौला ने ले जाके अलम को पत्थर पे गाड़ा था, ऐसा ना ऐसा लगाया पत्थर में चला गया। तो वहां पे एक यहूदी खड़ा हुआ था, राहिब, यहूदी राहिब। राहिब किसको बोलते? यहूदियों में और ईसाइयत में उस जमाने में ये था कि लोग जंगलों में चले आते थे, जंगलों में जाके अल्लाह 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 जो भी उनकी इबादत थी वो करते थे। उस जमाने में जायज था, उस जमाने में परमिशन था उस वक्त। लेकिन इस्लाम आने के बाद अब हुक्म ये नहीं है कि तुम जंगलों में जाके अल्लाह अल्लाह करो, हुक्म ये है कि तुम फैमिली के साथ रहो, खानदान के साथ रहो और रह के अल्लाह की इबादत करो, उसका अजर ज्यादा है। उस जमाने में अलग वो था, वो अलग बहस है। तो बहरहाल एक राहिब था 90 ईयर्स का, यहूदी राहिब। जैसे ही इमाम अली ने अलम को पत्थर पे लगाया और अलम पत्थर पे चला गया वो नजा पूरा, तो उसने आके वो अली इमाम अली को नहीं जानता, उसने कहा कि नौजवान है यंगस्टर, इंग्लिश में नहीं बोला वो तो मैं बोल रहा, कहा है यंगस्टर लिसन, ये तेरा कमाल नहीं है इसमें। मौला को बोलता है ए जवान ये तुम्हारा कमाल नहीं कि तुमने अलम को पत्थर पे लगा। कहता है सितारे की बात आई बोल के, स्टार की बात आई बोल के मैं बोल रहा हूं। उसने कहा कि मेरे पास स्टार्स का इल्म है पूरा, सितारों का इल्म, मेरा इल्म ये कहता है कि आसमान पे एक सितारा है, आज भी मौजूद है वो, 1000 साल 1000 ईयर्स ऐसा पूरा आसमान पे घूमता है और 1000 ईयर्स के बाद वो एक स्पॉट पे आके ठहरता है। जैसी वो स्पॉट पे आके ठहरा उसके नीचे जमीन पे जितनी सख्त चीजें, हार्ड पत्थर हो लोहा हो जो भी है, वो मोम की तरह हो जाते हैं। कहता है कि अब मेरा इल्म ये बोल रहा, वो राहिब, मेरा इल्म ये बोल रहा कि इस वक्त सितारा तेरे सर के ऊपर है, तो ये कमाल तुम्हारा नहीं है, वो सितारे का कमाल है। अब अली को कोई चैलेंज कर दे, मौला अली ने क्या किया, आलम को उठा लिया, उठा के इसकी तरफ, उसको कुछ बोला नहीं बल्कि उसको देखा, देख के आलम को लेके आगे बढ़े, पकड़ के पूछा कि ए बुजुर्ग, ए अल्लाह के बंदे, मौला बड़ी मोहब्बत से बात करते थे, वेरी सॉफ्ट। ये चीज हम सीखना, मैं देखिए बगैर मैसेज के मदद से नहीं पढ़ूंगा,
ये चीज हम सीखना, हमारी जबान में मिठास रहना, हमारी जबान सॉफ्ट रहना, कि कोई अगर आए अंबा चौक पे पूछे कि सबसे अच्छी बात करने वाला कौन है तो वो तुमको बताए। हमारा तो आलम यह कि हम बात करें तो गुरूर और तकबुर में बात करते, राइट? जबान मीठी रखो हमेशा। तुम्हारी पहचान ये, मुझे हैरत इस बात की है कि अपने आप को अली वाला भी बोलते हो, जबान पे अली अली भी कर रहे, सलवार भी पढ़ रहे, हुसैन हुसैन भी कर रहे, तो फिर जबान में सख्ती कैसा यार? इमाम अली का नाम इतनी दफा लेने का जबान में मिठास तो आना। इतनी प्यार और मोहब्बत से बात करता था मेरा मौला, हर मासूम का यही था। तो अली ने आलम को उठा के पूछा कि ए बुजुर्ग, ये बता अब तू क्या कह रहा, कहां है तेरा सितारा? वो इमाम अली को पहचानता नहीं था, उसने कहा वहीं ठहरा हुआ है। मौला चलते चलते मुड़ गए, दो कदम चले राइट पे, मिसाल दे रहा राइट पे मुड़े, फिर आगे बढ़े, फिर लेफ्ट पे मुड़े। जब मौला चल रहे थे, उसने पुकारा पीछे से, पुकार के कहा हे अल्लाह के बंदे तू है कौन, जहां जहां तू जा रहा सितारा पीछे पीछे चल रहा, ये है मेरा मौला। मैं वही कहता सितारों के चक्कर में मत पड़ो कि हॉरोस्कोप क्या बोल रहा, बच्चे का नाम क्या रखना, सिर्फ मासूमीन के नाम पे बच्चों के नाम रखो। तो इमाम के नवे इमाम की मां का नाम है सबीका, ये कौन सी फैमिली की है? 90 इमाम का पीरियड है 220 हिजरी, सॉरी 195 हिजरी, 195 हिजरी में नवे इमाम की विलादत है आज के दिन 10 रजब, लगभग 185 ईयर्स पहले, 185 साल पहले अल्लाह के रसूल की एक बीवी वाइफ थी जिनका नाम मारिया था, मारिया इब्ने खिब्तिया, जिसको जिससे अल्लाह के रसूल को एक बेटा पैदा हुआ था जिनका नाम इब्राहिम था, जो रसूल अल्लाह की जिंदगी में वफात पा गए। तो मारिया हबश की थी, अफ्रीका की थी, ये वो बीवी है कि जिससे सारी रसूल की कुछ वाइफ्स बड़ा जलती थी, इसलिए कि रसूल को बेटा हुआ है, हसब थी। अब वो नाम नहीं बोल रहा, मैं नाम कैसे बोलूंगा, जिनको दिया ही नहीं था अल्लाह ने औलाद, और मारिया को दे दिया था तो बहुत हसद रखे। तो कभी भी किसी से हसद मत रखो कि वो बिजनेस में आगे क्यों बढ़ रहा, उसको अल्लाह ने ये क्यों दिया। देखो दोस्तों, अल्लाह किसी का लेके नहीं देता, क्या बोल रहा है यार, तुम्हारा लेके उसको नहीं देता, उसके खजाने में कमी नहीं है। दुआ ये करो कि जैसे तूने उसको दिया मुझे भी दे। मांगने से हर चीज मिलती है, लेकिन हसद करने से कुछ मिलेगा नहीं। आज मैं इस पे बात नहीं करूंगा, कल परसों की मजलिस में बात करूंगा। तो एनीहाउ, तो जनाबे मारिया की नस्ल से ये बीवी सबीका थी, जो नवे इमाम की मां बनी, आठवें इमाम की वाइफ थी, नवे इमाम की मां थी। अब नवे इमाम का नाम मोहम्मद रखा गया, और आपके कई अलखाब हैं, तखी है, जवाद है। अल्लाह हमको काजमैन की ज्यारत नसीब करे इंशाल्लाह। अच्छा, नवे इमाम के बारे का मशहूर लखब है जवाब। जवाब के माने है बेमांगे दे, जो सिफत अल्लाह की है कि वो काफिर को भी देता मोमिन को भी देता। उसी तरह नवे इमाम की से रिस्क है हलाल के लिए, ये बेहतरीन एक अमल है नवे इमाम, जो अल्लाह के रसूल ने बताया। अल्लाह के रसूल बोलते हैं कि अगर तुमको रिस्क हलाल में बरकत चाहते, रिस्क हलाल में बरकत चाहते, तो तुम मेरे नवे वारिस का वास्ता दे के अल्लाह की बारगाह में दुआ करना। इसलिए कि उसका नाम जवाद है। जवाद के हर इमाम को अल्लाह ने, देखिए आप किसी इमाम से मांगो आपको रिस्क मिलेगा, किसी इमाम, इमाम तो बहुत बड़ी बात है यार, खंबर से और फिजा से मांगो मिलेगा, आप समझ रहे मेरी बात। लेकिन मासूमीन ने खुद बताया कि तुम इस इमाम से ये दुआ मांगो, इस इमाम से ये दुआ मांगो। मैं हल्का सा स्केच खेल देता कि अगर आखिरत के लिए किसी को दुआ करना है, इन्हें मेरी मरने के बाद मौत से लेके बरज़ख, पहली रात बरज़ख, रोज़े महशर, सिरात और जन्नत तक मेरी आखिरत बखैर हो, जो हम कभी दुआ मांगते ही नहीं, हमारी दुआओं में यह नहीं रहता कि मेरी आखिरत बखैर हो, हम समझ रहे कि हमको तो मेरी होगी। कभी भी याद रखो, ये जहन में रख के मत गुजारो कि मुझे कुछ नहीं होगा, मैं तो बड़ा मोमिन हूं,
मेरी आखिरत तो सही होगी, अगर नहीं होती तो हमारे पास दुआ अदीला क्यों है? दुआ अदीला इसलिए रखी गई हर नमाज के बाद, या मस्जिद में भी होती होगी, रजी तो बिल्ला है रबा इस्लाम दिन, वो वाली दुआ। ये इतनी इंपॉर्टेंट दुआ है कि जो तुम्हारे ईमान का प्रोटेक्शन है लास्ट मोमेंट पे। क्यों? इसलिए कि अगर तुम ये समझ रहे कि मुझे कुछ नहीं होगा, मैं तो बड़ी नमाज पढ़ता हूं, बड़े रोजे रखता हूं, बड़ा काम करता हूं, एक चीज याद रखो, अभी शैतान रिटायर्ड नहीं हुआ। क्या बोल रहा है यार मैं? जिस दिन शैतान रिटायरमेंट अनाउंस कर दे, उस वक्त मोमिन को गफलत में जाना चाहिए। अगर तुम गफलत में रहोगे, इग्नोरेंस में रहोगे, तो सबसे बड़ा लॉस है। तो अल्लाह के रसूल बोल रहा, मैं नहीं बोल रहा, अल्लाह के रसूल बोलते हैं कि आखिरत के लिए अगर दुआ करना है तुमको, आखिरत की, जबकि वो दुआ बहुत कम की जाती। हमारी जो लिस्ट है दुआओं की, उन दुआओं में हम कभी भी आखिरत के लिए दुआ नहीं करते कि मेरा साथ ये सही हो जाए, हम ये समझ लेंगे बड़ा हो जाएगा। तो दुआ क्या करना, अल्लाह का रसूल बोल रहा, आबिद बिन रामी नहीं बोल रहा, अल्लाह के रसूल बोलते हैं आखिरत के लिए दुआ के लिए मेरा वास्ता दो रसूल का, मेरी बेटी फातिमा का वास्ता दो, मेरे दोनों बेटे हसन और हुसैन का वास्ता दे के बोलो कि अल्लाह मेरा खातिमा ईमान पर हो। ये बड़ी इंपॉर्टेंट दुआ जो मैं आपको दे रहा, ये कहो कि खातिमा ईमान पे हो। क्यों? अगर खातिमा ईमान, इन्हें खातिमा ईमान इन्हें विलायत अमीर अल मोमिनीन पे मेरा एंड हो, अगर एंड हो गया तो तुमको हर चीज मिलने वाली है। अगर विलायत अमीर अल मोमिनीन नहीं है तो कुछ नहीं है, ये चीज याद रखो, इंशाल्लाह तेरा की महफिल में बोलूंगा। तो उसके बाद रसूल कहते हैं कि अगर खातिमा ईमान चाहते तो चार मासूम का वास्ता दो। उसके बाद कहा कि अगर तुम्हारे ऊपर कोई जुल्म कर रहा, कोई जुल्म कर रहा, तो मेरे भाई अली का वास्ता दो, मेरे भाई अली का वास्ता दो, और दुआ करो अल्लाह कोई तुम्हारा बॉस तुम्हारे ऊपर जुल्म कर रहा है या ये वो, मैं क्या बोलूं, शौहर बीवी के ऊपर, बीवी शौहर के ऊपर कोई जुल्म कर रहे हैं। भावनगर में नहीं है फिर भी बोल रहा, अब पहली मजलिस में थोड़ी मैं बम्बार्डमेंट करूंगा, आखिरी दिन बम्बार्डमेंट करूंगा चला जाऊंगा। समझ गया ये बात? अगर आजकल तो हिम्मत नहीं है कोई शौहर को बीवी पे जुल्म करने की, कर सकते नहीं, मुझे नहीं मानू। तो बहरहाल अगर कोई कर रहा तो इमाम अली का वास्ता देके दुआ करो, ये रसूल का बताया हुआ तरीका। तो रावी ने कहा, मौला या रसूल अल्लाह, आपके भाई अली पे इतना जुल्म हुआ, उन्होंने अपने जालिमों से बदला नहीं लिया, तो हमारी क्या करेंगे? तो उस वक्त अल्लाह के रसूल ने कहा कि वो मेरा और अली का एक वादा था, एक मुआहदा था, एक एग्रीमेंट था, वरना दुनिया देखती अली के ऊपर जिन्होंने जुल्म किया अली कैसे बदला लेता। उसके बाद कहा कि अगर तुमको शैतान से बचना है, बचना चाहते हैं शैतान से? नो, वो तो हमारा फ्रेंड है, राइट? कहा अगर शैतान से बचना है तो मेरे चौथे वारिस का वास्ता दो, और कहा कि अगर इल्म में इजाफा चाहते तो पांचवें और छठे का वास्ता दो, मुसीबतों में घिर जाओ तो मूसब ना जाफर का वास्ता दो काजमैन, ये जिनको बाबुल हवाइज कहते हैं, अल्लाह हमको ज्यारत नसीब करे, बहुत बड़ी ज्यारत है। इंशाल्लाह मैं आज तो नहीं बोलता, मेरा वक्त निकल गया, आधा घंटा यही हो गया, अभी तुम नवे माम पे मैं आए नहीं पूरा। उसके बाद कहा कि अगर सफर पे जा रहे, अब घर से जब निकलो भावनगर में शॉप पे जाने के लिए, कहीं जाने के लिए, सिर्फ सलाम करके निकल सकते, सलाम वालेका या गरीब अल गुरबा, सफर पे जाने के लिए इमाम रजा गरीब का वास्ता देके जाओगे तो जैसे तुम जा रहे वैसे वापस आओगे, कभी मरो, एक्सीडेंटल मौत नहीं होगी। उसके बाद कहा रिस्क में इजाफा चाहते, बिजनेस में, जॉब में, तुम्हारे कारोबार में, तो मेरे नवे वारिस आज जिस इमाम की विलादत है, इमाम मोहम्मद तखिये जव्वाद अलैहिस्सलाम, रिस्क में इजाफा जाते थे, इस इमाम के लिए तुम क्या करो, रोज आज से शुरू करो। मैं छोटा सा आपको होमवर्क देके जा रहा, पहली तकरीर, जो बच्चा भी कर सकता बड़ा भी कर सकता, यू ट्राई दिस, मैं पांच दिन हूं, जस्ट लेट मी नो कि इसका फायदा कितना हुआ। वेरी वेरी सिंपल अमल, आज नवे इमाम की विलादत थी, 100 मरतबा या 110 मरतबा अगर रोजाना कोई, रोजाना यू ट्राई दिस, आप ट्राई करके देखो, सलवात पढ़े अगर रोज 100 मरतबा या 110 मरतबा, तुम शॉप पे जा रहे दुकान पे बैठ के पढ़ो, जैसे ही तुम एंटर हो बात बात मत करो, पहले सलवात पढ़ो,
बिजनेस है अपने कैबिन में जा रहे सीट पे बैठे पहले सलवार पढ़ो, जॉब पे जा रहे रास्ते में पढ़ के चले जाओ, घर में है 110 मरतबा सलवार पढ़ो, पढ़ के नवे इमाम को हदिया करो, आपका लखब जवाब है। जवाब रिस्क है हलाल के लिए, लेकिन कौन सा रिस्क? रिस्कन वासियन हलालन तैयबन, पाक रिस्क है तो बरकत होती। बरकत के माने क्या है? बरकत यानी अगर आप मिसाल के तौर पे आपकी 30,000 सैलरी है, 50,000 एक लाख की बरकत होगी, आप ताज्जुब मत करो कि बरकत क्या है। आखिरी जमाने में जो अलामात बताए गए साइंस ऑफ रीअपीयरेंस ऑफ इमाम में मेरे जो लेक्चर छोड़े उसमें मैंने ये बोला कि उसमें ये बताया गया कि आखिरी जमाने में जमीन से जिब्राइल आके बरकत को लेकर चले जाएंगे। बरकत ही खत्म, 1,00,000 रुपए कमाओगे 15 दिन में खत्म हो जाएगी। आज आप देखो कहीं जाओ बोलते यार पैसे में बरकत ही नहीं, पहले इतना सस्ता था अब इतना। ये सारी चीज अगर बरकत तुम्हारे घर में है, बरकत यानी अल्लाह की एक ब्लेसिंग है, अल्लाह की एक रहमत, तो उसके लिए हलाल रिस्क होगा। रोज सलवात पढ़ के नवे इमाम को हदिया करो, कितनी देर हो रही? 5 मिनट हो रही, कुछ नहीं तो कुछ नहीं, सलवात का सवाब तो मिलेगा। मैं क्या बोल रहा था? सलवात का सवाब तो मिलेगा रोजाना, इसलिए कि सलवात रहमत की दुआ है। अगर तुम नवे इमाम को रहमत की दुआ करके हदिया करोगे तो इमाम भी तो पलट के बोलेगा कि अल्लाह इस पे भी रहमत नाजिल कर। जब इमाम बोलेगा तो तुम्हारे रिस्क में बरकत होगी। नवे इमाम रिस्क है हलाल के लिए बेहतरीन वास्ता है अल्लाह की बारगाह। बस अब तेजी से आगे बढ़ा, 10वें इमाम और 11वें इमाम, इनके बारे में कहा कि अगर तुमको इबादत का शौक है, अगर तुम चाहते हो कि तुम अल्लाह की इबादत करो कसरत के साथ, तुम्हारी नियत है कि मैं इबादत करूं, नियत है कि तुम किसी गरीब की मदद करो, तुम्हारी नियत है कि मैं किसी यतीम की हेल्प करूं, बेवा की हेल्प करूं, तुम्हारी नियत है कि मैं नमाज शब पढ़ूं लेकिन पढ़ते नहीं, तुम चाहते हो कि इबादत करो लेकिन इबादत में तुमको मौका नहीं मिल रहा, उसके लिए रसूल बोलते हैं कि मेरे 2 बारिश का वास्ता दो, 10वें और 11वें का, और अल्लाह की बारगाह में दुआ करो कि परवरदिगार तेरी इबादत का शौक पैदा हो जाए। अगर अल्लाह की इबादत का शौक पैदा हो जाए तो तुम भावनगर में ग्रो करोगे, तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी। देखिए एक चीज और याद रख, जैसे कल थे वैसे आज नहीं रहना, जैसे आज है वैसे कल नहीं रहना। मोमिन की पहचान बताई गई कि हर दिन वो आगे बढ़े और गफलत से बाहर आना। बार उसके बाद कहा कि अगर मौत आ जाए तुम्हारे पास, तुम ऐसे परेशान हो जाओ तुम हक पे हो, उसके बाद अल्लाह के रसूल ने अपने हाथ को ऐसे करके गर्दन पे रखा, रख के कहा तलवार भी अगर तुम्हारी गर्दन पे आ जाए तो उस वक्त तुम मेरे वो बेटा जो खायम है उसका वास्ता देके बोलोगे तो वो आके उसी वक्त मदद करेगा। और यही जुमला हमारे जमाने के इमाम ने मोहम्मद इब्ने अली, वो बहरेन वाला वाकया में वाकया नहीं पढ़ा, बहरेन वाला वाकया जो अनार वाला वाकया था उसमें इमाम ने मोहम्मद अली, अली इब्ने मोहम्मद को ये बताया बहरेन वाले को कि तो जब उसने कहा कि मौला आपको ये मसला बताना था तो आप मुझे फर्स्ट डे आगे क्यों नहीं बताए, 3 दिन के बाद क्यों आए? फिर मैं बोल रहा, उसने कहा था कि मौला आप 3 दिन के बाद आके जवाब क्यों दिया, आप पहले दिन ही आके जवाब देते हो अनार वाले वाकये में। तो उस वक्त इमाम ने कहा था मोहम्मद इब्ने अली इसने गलती तेरी है मेरी नहीं, इसने पूछा मौला मेरी क्या गलती, हम तो 3 दिन से आपको पुकार रहे। इमाम ने कहा था कि तूने 3 दिन की मोहलत मांगी क्यों? क्या सुन रहे यार, क्या सुन रहे यार? तो उस वक्त इमाम का जुमला जो रसूल ने कहा, इमाम ने कहा कि अगर तू 1 लम्हे की मोहलत मांगता, इन्हें 1 सेकंड की मोहलत मांगता, तुझे मेरी जात के ऊपर भरोसा नहीं था, तेरे को ट्रस्ट नहीं था, अगर तू 1 लम्हे की मोहलत मांगता, अल्लाह के रसूल कह रहा गर्दन पे तलवार आ जाए, इन्हें 1 लम्हा है मौत को, उस वक्त भी अगर तुम मेरे बेटे खायम को पुकारोगे तो वो उसी वक्त आगे मदद करेगा। यही जुमला इमाम ने कहा कि 1 लम्हे की मोहलत मांगता तो मैं दूसरे लम्हे में आके तेरी मदद कर देता। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। ये पूरे कैलेंडर मैंने बताया, बस खत्म कर रहा है। अब नवे इमाम का जिंदगी, 9th इमाम की जिंदगी सिर्फ 25 ईयर्स आप जिंदा रहे। उस वक्त बनी अब्बास की हुकूमत थी, मैं इंग्लिश में बोल रहा उर्दू में पहले बोलता, सुनहरा दौर था बनी अब्बास का, गोल्डन एरा पीरियड ऑफ बनी अब्बास, मामून रशीद जैसा जालिम हाकिम था, मामून जो 8वें इमाम का खातिल, पूरे उस वक्त
दुनिया के ऊपर जमीन के ऊपर सबसे बड़ा बिग पावर का नाम इस्लाम था। क्रिश्चियनिटी खत्म हो गई थी, पूरी दुनिया में इस्लाम फैला हुआ था, ईरान से लेके अफ्रीका से लेके यमन से लेके पूरा, इतनी बड़ी ताकत का वह हाकिम था मामून। बनी अब्बास की डायनेस्टी का, बनी अब्बास की हुकूमत का सुनहरा दौर बोलते इसको। आठवें इमाम को इसने शहीद किया, उसके बाद मशहद मुकद्दस में शहीद हुए मौला। ये साल डेढ़ साल या दो साल के बाद मदीने आया, मदीने में आया मामून रशीद है, पूरे प्रोटोकॉल के साथ इसके मिनिस्टर्स ये वो घोड़े पे बैठ के ये कारवान मदीने में एंटर हुआ। एंटर होके ये लोग जा रहे थे शिकार के ऊपर, शिकार समझते हो, चिड़िया का शिकार नहीं जानवर का शिकार, तो शिकार के लिए जा रहे थे। तो उस जमाने में ऐसे बड़े बड़े सिक्स ट्रैक्स फोर ट्रैक्स के रोड्स थोड़ी थे, छोटे छोटे रास्ते होते थे। ये पूरा घोड़ों पे जा रहे, वो भी जालिम मामून रशीद हाकिम जा रहा किंग। तो बच्चे जो है छोटे बच्चे राउंड अबाउट के बाद एक नुक्कड़ की वजह से आज भी बच्चे खेलते, ऐसे बच्चे खेल रहे थे सात आठ साल के बच्चे सब खड़े हुए थे। जैसे ही मामून का ये काफिले को देखा पूरे बच्चे अंदर भाग गए, नवे इमाम खड़े रहे। तो मामून चलते चलते रुका, नहीं पहचानता था ये आठवें इमाम के बेटे। पूछा क्या साहेबजादे, जैसे सब चले गए आप क्यों नहीं गए? तो इमाम ने कहा कि अगर मैं चला जाता तो रास्ता इतना तंग नहीं था कि मेरे जाने से रास्ता खुल जाता। क्या बात है, नहीं मेरे जाने से रास्ता खुल नहीं जाता। उसने इमाम को ऐसे देखा, अरे नौ साल का आठ साल का बच्चा क्या जवाब दे रहा मेरे को, चले गया। फिर दूसरे दिन जब शिकार करके आए तो उसी तरह लड़के खड़े हुए थे, खड़े रह गए थे। जैसी मामून का ग्रुप आया फिर उसने कहा सब बच्चे भागे, फिर नवे इमाम बैसी करे और उसके हाथ में एक मछली थी छोटी सी ऐसा पकड़ा। उसने आगे फिर पूछा, ए साहबजादे कल तुमने बड़ा अच्छा जवाब दिया था, ये बताओ मेरे हाथ में क्या है? किससे पूछ रहा? कि जो जिसका दादा नस्लों से वाकिफ है। अरे क्या सुन रहे यार, जिसके दादा ने मालिक के अस्तर पर कहा था, मालिक एक साइड पे अली लड़ रहे थे, मालिक ने क्या कहा था, मैं 999 को मारा, इमाम अली ने 1000 को मारा, एक में मेरे में अली में एक ही का तो फर्क है। दिल में ख्याल आया, बुरा ख्याल नहीं था, अली ने दूसरी तरफ से पुकार के कहा मालिक जो तेरे सामने आ रहा था तू मार रहा था, मैं 70 नस्लों को देख रहा था, ये उसका बेटा है। आके पूछता है कि ये बताओ कि मेरे हाथ में क्या है? इमाम ने पलट के कहा कि दुनिया के जो बड़े बड़े बादशाह अपने आप को कहते ना हुक्मरान, वो जाके मछलियों का शिकार करके आते और आके खानदान अहले बैत का इम्तिहान लेते। उसने कहा व्हाट, ये है कौन? तो आपने कहा मैं यबना रजा। अच्छा आप इमाम रजा के बेटे, आप मेरे साथ चले। क्यों लेके गया? इसके पीछे पूरी एक साजिश है। ये समझ रहा था मामून कि मैं नवे इमाम को अपने दरबार में रखकर इनकी परवरिश करूंगा, बाद में जैसे ये मैं चाहूंगा ये वो करेगा। बच्चा है अभी, उसके जहन में ये था कि ये बच्चा है, लेकिन वो ये नहीं समझ रहा था कि जो बच्चे इमाम होता है वो दुनिया में आके इमामत नहीं लेता। अरे जिसका वारिस दुनिया में आके इमाम ना बने तो उसका रसूल कैसे 40 साल में रसूल बना? लेके गया दरबार में और बड़ी इज्जत करने लगा। तो बनी अब्बास के हुक्मरानों ने जो उसके फैमिली वाले थे उन लोगों ने कहा यार इमाम रजा इनके बाबा जो थे वो तो सीनियर आदमी थे, बड़े आलिम थे, ये तो बच्चा है 8-9 साल का, तुम इसकी इज्जत क्यों कर रहे इतना? मामून से कहा। तो मामून ने कहा कि नहीं भाई ये तो इमाम साहब है, इमाम है ये भी। उन्होंने कहा क्या बात करे, 8-9 साल का बच्चा है, कब ये बड़े आलिम है, तो कैसे आलिम है? का इम्तिहान ले लो। अब तारीख इस्लाम का गौर से सुना, बहुत शॉर्ट करके पढ़ा, मेरा टाइम हो गया। तारीख इस्लाम का, हिस्ट्री ऑफ इस्लाम का, ये एक ऐसा डिबेट है, डिबेट जिसको उर्दू में मुनाजिरा बोलते, ये ऐसा मुनाजिरा है
کہ پورے تاریخ اسلام میں پوری ہسٹری کے جملے کا ذمہ دار ہوں, پوری ہسٹری آف اسلام میں ایسا ڈیبیٹ کبھی نہیں ہوا کہ ایک سائڈ کے اوپر ایک طرف 900 ہر کتاب میں 900 لکھا ہوا ہے, زیادہ بھی ہو سکتے 900 جب بڑے بڑے عالم تھے پورے بغداد میں پورے اسلامک حکومت میں وہ جمع ہوئے 900 اور ان سب کا جو سردار تھا یحییٰ ابن اکثم, یحییٰ ابن اکثم تاریخ میں جا کے دیکھو یہ وہ شخص ہے جو 80 ایئرس کا تھا, 80 ایئرس کا 80 سال کا اس وقت کا اسلام کا سب سے بڑا عالم, میں معصومین کی بات نہیں کر رہا, سب سے بڑا عالم یحییٰ ابن اکثم, اس کے ساتھ یہ مناظرہ بڑا انٹرسٹنگ مناظرہ, میں 2 منٹ میں ختم کر رہا ہوں, مجھے آگے بڑھنا ہے. اتنا بڑا مناظرہ ہوا, اس نے دربار کو سجایا, 3 مہینے ٹائم لیا پورے عرب سے, بہت سے سنو, پورے عرب سے علماء دربار سجا, 900 علماء ایک سائڈ پہ بیٹھے, مامون رشید آ کے ظالم تخت پہ بیٹھتا ہے, یحییٰ ابن اکثم سامنے کرسی پہ بیٹھتا ہے, کس سے ہو رہا مناظرہ, 80 ایئرس کا بوڑھا ہے, مناظرہ کس سے کر رہا, 9 سال کے بچے سے, آپ امیجن کرو وہ کیسا مناظرہ ہوگا, نوے امام 9 ایئرس کے, 9 ایئرس 9 سال کے, اور یحییٰ ابن اکثم آ کے کرسی پہ بیٹھا, میرا مولا جب آیا نوا امام, مامون نے بڑی عزت کے ساتھ اپنے پہلو میں بٹھایا, ظالم دشمن تھا منافق تھا, بٹھا کے یحییٰ ابن اکثم کے ساتھ مناظرہ کرنے کے لیے کہا, مولا اٹھ کے آئے سامنے, پورا مجمع میری طرف سے, پورا مجمع بیٹھا ہوا, پورا مجمع بیٹھا, ہزاروں لوگ بیٹھے ہوئے اور علماء بھی بیٹھے, اس نے مامون نے کہا کہ مولا, میں بول رہا مولا, فرزند رسول پوچھے, امام نے جواب دیا کہ ہم پوچھنے والوں میں نہیں ہیں, کیا بول رہا یار, پلیز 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 غور سے سنو, اس نے کہا یحییٰ, امام نے کہا جب سوال ہے تو تو سوال کر, مجھے کیا سوال کرنا ہے, تو اس وقت یحییٰ 80 ایئرس کا ہے, وہ اپنے ذہن میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ تو بچہ ہے, نماز کے مسئلے معلوم ہوں گے, روزے کے مسئلے معلوم ہوں گے, روزمرہ کے حلال حرام معلوم ہوں گے, اس بچے نے نہ عمرہ کیا ہوگا نہ حج کیا ہوگا, میں ایسا سوال کروں کہ جو کیا بھی نہیں ہوگا, جو سب کو معلوم بھی نہیں ہوتا, اس نے ذہن میں سوچا, سوچ کے نوے امام سے پوچھا کہ صاحبزادے میں سوال کروں آپ سے, اسی انداز سے جواب دیا جیسے ان کے دادا علی کا سوال تھا, جو پوچھنا ہے پوچھ, یار میں بار بار بول رہا خاموشی سے مت سنو یار, اسی انداز سے کہا جیسے امام علی نے کہا تھا, سلونی سلونی جو پوچھنا ہے پوچھ, مولا سے جب 9 سال کے, میرا مولا 9 برس کا, نوے امام امام محمد تقی جماعت علیہ السلام پہ باوا دے برم سلوات پڑھو, لا کرے تو اس کا کفارہ کیا ہے,
आपको पता है अल्लाह हमको उमरा हज उमरा नसीब हो इंशाल्लाह। आपको पता है कि काबा जो है खाने काबा बीच में उसके चार चेक पोस्ट, मैं इंग्लिश में बोल रहा हूं, जिसको मीखात कहते, मदीने से आने वाले की मीखात मस्जिद शजरा है, जद्दा से आने वाले की मीखात जौफा है। जौफा ये वो जगह है कि जहां वाकई गदीर हुआ था, आज भी वो जगह मौजूद है जहां मनकुंद मौला फाज वाली मौला का ऐलान हुआ था, आज भी वो जगह वो मीखात है जद्दा वालों की। फिर ताइफ की मीखात अलग है, यमन की मीखात अलग है। तो जब भी कोई उम्रे पे जाए या हज पे जाए अल्लाह हमको नसीब करे, तो मीखात से अहराम बांधना पड़ता। अहराम जब आप बांधते मीखात पे जाके, मिसाल के तौर पर मदीने मुनवरा से आप आ रहे, तो मदीने से इसलिए आते लोग कि मासूमीन ने मदीने से उमरा हज किया था, तो वह और शजरा पे रुके थे, इसीलिए हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर जद्दा से आ रहे तो मैदान गदीर जाओ, वहां जाके, मैं दोनों जगह जा चुका हूं अल्लाह का शुक्र है, शुक्र है। तो एहराम पहनने के बाद जैसी आप दो तुआल बांधते, सबको मालूम है जो हज उमरा किया, 21 चीजें तुम्हारे ऊपर हराम हो जाती, 21 चीजें। क्या क्या हराम होती? बाल का काटना, खुशबू का लगाना, ऐने में देखना, और झूठ नहीं बोल सकते, यूं ही नहीं बोल सकते, अहराम के बाद तो बोल ही नहीं सकते, तो उसके बाद बीवी तुम्हारे पर हराम हो जाती। कई चीजें, खुशबू नहीं लगा सकते, वल्लाह नहीं कर सकते, झूठी कसम नहीं खा सकते, चूंटी को नहीं मार सकते, एक चूंटी को भी नहीं मार सकते आप, उसके बाद नीचे बैठ के घास को भी नहीं उखाड़ सकते, बरस कई चीजें। तो एहराम पहनने के बाद अगर कोई करे शिकायत, इसने क्या पूछा, प्लीज गौर से, यहिया ने पूछा कि साहेबजादे ये बताओ कि अगर कोई एहराम पहनने के बाद शिकार करे, प्लीज गौर से सुनो, शिकार करे तो उसका कफारा क्या है? और वो ये सवाल करके पूरे मजमे पर से देखता है और देख के बोलता है, देखो मैंने कैसा सवाल किया, ये बोलेगा? उसको मालूम ही नहीं सलूनी का बेटा है, उसको मालूम ही नहीं ये कौन है, अल्लाह के पास से इल्म लेकर आया है, 9 ईयर्स के मेरा मौला नवे इमाम, पलट के मजमे को देख के बोलता है, मामून को देख के बोलता है, देखो मैंने कैसे सवाल किया। जैसे ही उसका सवाल कंप्लीट हुआ और गुरूर तकब्बुर से उसने देखा मजमे को, फिर इमाम की तरफ देखकर मुस्कुराता है, कहता है अब ये जवाब कैसे देंगे, बड़ी बड़ी बात भी नहीं की, बड़े आलिम है। इमाम ने वैसी कॉन्फिडेंटली कहा, याहिया तेरा सवाल इनकम्प्लीट है, हाय हाय, नामुकम्मल है। आप सोचो इतने बड़े आलिम को इतने बड़े मजमे में कोई बच्चा टोक के बोले तू जो सवाल कर रहा वो इनकम्प्लीट है, ये बता कि जो जिसने शिकार किया था, वो जिसने शिकार किया था उसने उस शिकार को दिन में किया या रात में किया, उसने वो शिकार करके अपने इस फेल के ऊपर नादिम हुआ या पछतावा कर रहा था, उसने ये शिकार पहली दफा किया या इससे पहले भी करा था, उसने ये शिकार रात में किया या दिन के उजाले में किया, उसने ये शिकार मीना में किया या मीना से बाहर किया, शिकार करने वाला गुलाम था या आजाद था, शिकार करने वाला बच्चा था, बालिग था या नाबालिग था, और शिकार किसका किया, एक मुर्गी का किया, ऊंट का किया, कैमल का किया, बकरे का किया, बकरी का किया, तेरा सवाल ही नामुकम्मल है, पहले डिटेल तो फिर जवाब दो। जब ये कहा तो जैसे जैसे मौला उसके ऊपर सवाल कर रहे थे, यहिया जो अपने आप को सूरमा समझ रहा, जो उस वक्त का सबसे बड़ा आलिम, उससे ये मुनाजरा है नवे इमाम का, बस जैसे ही सवाल किया मौला ने जो सर उठा के बैठा था सर झुका दिया। रिवायत का जुमला है कि पसीना आ गया माथे पर, इसीलिए मैं हमेशा एक बात बोलता कि कभी सर मत उठाओ, अल्लाह तुमको कहीं ना कहीं जलील करेगा, और वो भी अगर कोई खानदान अहले बैत के सामने उठाए उसको तो जलील होना ही है। जब मौला ने कंटिन्यूस उसके ऊपर 10 सवाल कर दिए कि ये बता किसका था, ओ अब तो ये हाल हुआ कि सर झुक गया। अब मामून जालिम खुश हो रहा था, लोगो सही खुशी नहीं थी, बारह खुश हो रहा था, अब जवाब ही नहीं है उसके पास, पूरा मजमा खामोश बैठा हुआ। मामून ने कहा,
मौला, मैं बोल रहा मौला, मैं इसको शॉर्ट कर रहा, वरना मैं कभी पढ़ता हूं तो आधा एक घंटा लेता हूं, इससे इतने पैगाम आते हैं इसमें। उसने कहा मौला आप कोई सवाल कर ले इससे। अब इन नवे इमाम ने उससे कहा ये बता क्या मैं सवाल करूं। तब सर को झुका के कहता है साहेबजादे आप सवाल करो, अगर जवाब है मेरे पास तो दे दूंगा वरना आप ही से पूछ लूंगा। अब तक जो गुरूर तकबूर था ना, क्या पूछूंगा, जवाब जानता है तो बोल दूंगा। आप इमाम का सवाल, मैं यूथ बैठा हुआ इसलिए वाकया पढ़ा, घड़ी भी देखता जा रहा है, एक घंटा हो गया मेरा, मेरा टाइम खत्म हो गया। फर्स्ट डे मैं ज्यादा नहीं पढ़ूंगा जानबूझ के, आप बोलेंगे यार ये लंबा पढ़ते। तो उसने कहा, इमाम ने कहा मैं सवाल करूं। उसने कहा आप बताइए, अगर मैं जानूंगा तो बोल दूंगा। अब इमाम ने कहा अच्छा ये बता, प्लीज गौर से सुनो, ये बता उस शख्स के बारे में तेरा क्या जवाब है कि एक आदमी था जो सुबह फजर से पहले एक औरत को देखा तो वो उसके लिए हराम थी, नमाज फजर के बाद हलाल हो गई, जोहर के वक्त हराम हो गई, असर के वक्त हलाल हो गई, मगरिब के वक्त फिर हराम हो गई, ईशा के वक्त फिर हलाल हो गई। एक दिन में एक औरत एक मत के ऊपर चार दफा हराम और चार दफा हलाल कैसे हुई? आप भी कंफ्यूज हो गए हाँ, आप भी कंफ्यूज हो गए कैसे हलाल हुई और कैसे हराम हुई? गौर से सुनना। अब क्या था, वो तो पागल हो गया, पहले से पागल था और पागल हो गया। एक चीज याद रखो, अहले बैत को छोड़ोगे तो पागल ही होगे। क्या बोल रहा यार मैं, अगर आलिम होगा तो कभी अहले बैत के दरवाजे को नहीं छोड़ेगा, जो क्रेजी होगा वही छोड़ेंगे अहले बैत के दरवाजे। तो इसने कहा फरजंद रसूल फिर बोलिए। तो इमाम ने कहा सुबह का वक्त था, फजर से पहले एक आदमी ने एक औरत को देखा, वह उसके ऊपर हराम थी, फजर के बाद हलाल हो गई, जोहर के वक्त हराम हो गई, असर के वक्त हलाल हो गई, मगरिब के वक्त हलाल हो गई, ईशा के वक्त फिर मगरिब के वक्त हराम हुई, ईशा के वक्त हलाल हो गई, ये कैसे पॉसिबल है? तो इमाम ने कहा सुन, अब जवाब सुन लो, आप भी कंफ्यूज मत रहे कि एक औरत, अब आप ट्राई नहीं करना। क्या बोल रहा यार बाबा, मैं मस्जिद नहीं जशन पढ़ रहा, चल बात पढ़ ले मोहम्मद बाल। एक और सर बात पढ़ ले प्लीज बाबा से बोलो। इमाम ने कहा सुन, जब पहली मरतबा सुबह फजर से पहले एक औरत पे निगाह डाली तो वो नामहरम थी, इसके लिए निगाह डाला, जैसे आप डालते नहीं, मैं बोल रहा कभी नहीं डालना। तो उसने कहा कि इमाम ने कहा उसने देखा एक औरत को तो हराम थी, फजर के बाद उसने उससे निकाह कर लिया हलाल हो गई, जोहर के वक्त उसको रिलीज कर दिया तलाक रजाई दे दी हराम हो गई, मगरिब के वक्त सुबह के वक्त हराम थी नामहरम थी, फजर के बाद उसने इसको खरीद लिया कनीज दी हलाल हो गई, जोहर के वक्त आजाद कर दिया हराम हो गई, असर के वक्त निकाह कर लिया हलाल हो गई, मगरिब के वक्त इसको तलाक रजाई दी हराम हो गई, फिर ईशा के वक्त इसका कफारा दिया हलाल हो गई। उसने कहा एक औरत चंद घंटों में चार मरतबा हराम और चार मरतबा हलाल ऐसे हो सकती? ये वही बता सकता जो इल्म का मालिक हो। तो जब ये कहा तो पूरे दरबार में यहिया तो खत्म ही हो गया, उसका जितना इल्म था खत्म हुआ, इमाम का सिक्का जम गया कि ये फर्जंद रजा। उसके बाद मामून ने क्या किया, अपनी बेटी उम्मुल फजल बड़ी मलूना थी, कमबख्त यही खातिला भी बनी बाद में, उससे इमाम का निकाह कर दिया।
सिर्फ इसलिए कि ये मेरी बेटी उसके पास जाएगी, इमाम को चेंज करेगी। वो कभी सोच भी नहीं सकता था कि इमाम जो है दुनिया के माहौल में नहीं बदलता। उम्मुल फजल रोज शिकायत करती थी, मामून जैसे जालिम की बेटी है। हुआ क्या, एक दिन मामून शराब के नशे में तलवार को लेकर सीधा इमाम के घर आया और आकर उसने लिटरली करबला के बाद यह पहला मौका था कोई हुक्मरान ने इमाम के ऊपर तलवार चलाई। चौथे इमाम से लेकर ग्यारहवें इमाम तक हर मासूम की शहादत जहर से हुई। करबला के बाद फिर किसी ने तलवार नहीं चलाई थी। यह पहला मौका था कि मामून रशीद, खुद मामून रशीद, मैं एक एक जुमले का जिम्मेदार हूं, हयातुल खुलूब अल्लामा मजलिसी, 14 सितारे तारीख इस्लाम, इवन अगर आप गूगल करके नवे इमाम कर लो इंटरनेट के ऊपर, तो आपको यह वाकया मिलेगा जो मैं पढ़ा। मैं यूथ को बोल रहा, तुम्हारे हाथों में स्मार्टफोन है, चेक कर लो। तो इसने मामून ने, इसमें एक पीछे एक राज है, वो पढ़ने के लिए मैं ये वाकया पढ़ा, मेरा वक्त हो गया। तलवार नशे के आलम में तलवार लेकर नवे इमाम के घर आया और आकर उसने लिटरली मारा। वो ये समझ रहा कि इमाम पीसेस में बदल गए। उम्मुल फजल भी देख रही, उनकी वाइफ जो इसकी बेटी थी, और ये निकल के चला गया। रात में नशा टूटा, सुबह में एहसास हुआ कि मैंने यमना रजा को कत्ल कर दिया। अब घबराया कि अब क्या होगा। कुछ देर के बाद देखता है कि मेरा नवया इमाम चलता हुआ आ रहा। उसने कहा कि फर्जंद रसूल, कल रात का जो वाकया मेरे साथ हुआ, आप बचे कैसा? हां बचे कैसा, हाउ डिड यू सेव योरसेल्फ, मेरे हिसाब से तो आपके पीसेज हो गए थे। इमाम ने कहा, अपने बाजू से एक तावीज को निकाला। आपको मालूम है ईरान में आज भी एक तावीज मिलती है। पता नहीं यार आप इतने खामोश क्यों हैं? ईरान गए होगे ना ज्यारत पे? नहीं गए तो अल्लाह जल्द से जल्द हम सबको ज्यारत है, गरीब इमाम हो। करबला ईरान में एक तावीज मिलती है जिसका नाम है हिफ्ज़े जमात, समझे, अंगोटी की शक्ल में भी मिलती, हिफ्ज़े जमात, घर में लटकाने के लिए भी मिलती, गले में भी पहन सकते औरत मर्द सब, ये हिफ्ज़े जमात। इमाम ने अपने बाजू से एक तावीज हटाई, तावीज हटाइएगा, ये वो तावीज है हिफ्ज़े जमात जो मेरी दादी बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने लिखी थी। ये वो तावीज है कि हमको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता जब तक हमारे बाजू में रहे, हमारे जिस्म पर रहे, सिवाय उस वक्त के जब मौत का फरिश्ता आता है, जब अल्लाह का हुक्म होता है सिवाय मौत के, उसके बाद ये हिफ्ज़े जमात आज हमारी कम्युनिटी में जब भी ईरान जाओ या आपको यहां पे भी हो सकता मिले होंगे, नाम तो सुना होगा आप, हिफ्ज़े जमात अगर आप घर में लगे, नवे इमाम का बताया हुआ तरीका, इसलिए बस इसी पे मैं खत्म कर रहा ना, ये घर में भी आप लगा सकते, घर में लगाओगे तुमको बरकत होगी, रिस्क में बरकत होगी, लेकिन किस घर में होगी, कि जिस घर में गीबतें नहीं हो, जिस घर में इंडियन मूवी नहीं चले, जिस घर में गाने नहीं चले। आप हिफ्ज़े जमात लगाकर अगर इंडियन सॉन्ग सुनोगे तो असर नहीं होगा, अगर बैठ के इंडियन मूवी देखोगे, अब इंडियन मूवी में ये मत बोलो कि मैं गुजराती देख सकता हूं या हिंदी देख सकता हूं, ये मत पूछो मुझसे, समझ गए, मुझसे कहा गया था मौलाना क्या इंग्लिश देख सकते, तो इंग्लिश हिंदी और गुजराती की बात नहीं कर रहा मैं बात कर रहा गिना की। तो बहरहाल अगर तुम ये हराम से अपने आप को बचाओगे तो हिफ्ज़े जवाद ये नवे इमाम का वो तोहफा है कि अगर आप अपने साथ रखो तुमको कभी नुकसान नहीं होगा, कभी तुम एक्सीडेंटल मौत से नहीं मरोगे, और कभी नहीं एक्सीडेंटल अनलेस मौत का, जैसा इमाम कह रहा है, जैसा मौत का फरिश्ता आएगा उसी वक्त तुम बच, उसी वक्त मौत आएगी, उसके अलावा तुमको
اور کوئی کسی انداز سے موت نہیں آئے گی. اس کے بعد رزق کے لیے بہترین چیز ہے. اگر پریشانیاں ہیں, تمہارے گھر میں کوئی مصیبت ہے, تمہارے گھر میں تم کو سٹرس ہے, جو ایک عجیب بیماری ہے سٹرس, جو آج سب سے زیادہ کامن ہے سٹرس, یعنی فکر, نیند ہی نہیں آ رہی آپ کو, بی پی بڑھ رہا, یہ پرابلم وہ پرابلم, تو اس کے لیے بہترین عمل اپنے آفیسز میں لگاؤ, اپنی دکانوں پہ لگاؤ, اپنے بزنس پہ لگاؤ, اپنے ساتھ رکھو. تمہاری جاب کا بھی پروٹیکشن, نو امام کا یہ وہ گولڈن گفٹ ہے جو امام نے ہم کو اپنے چاہنے والوں کو دیا. حفظ جواد کے نام سے یہ مشہور ہے, یہاں پہ لوگوں کے گھروں پہ ہوگا. یہ امام نے اس وقت مامون سے کہا, ہم بچے اس لیے کہ میری دادی کے نام کا یہ حفظ ہے جس کے لیے اللہ نے ہم کو بچا لیا. ایک صلوات پڑھ لے, محمد والے محمد. بس دوستوں, مولا آباد رکھے, مولا سلامت رکھے آپ سب کو, اور آپ کی اس محفل کو اللہ قبول کرے. کل انشاءاللہ میں مجلس پڑھوں گا ٹھیک 10 بجے, ٹھیک 10 بجے سے آج بیٹا, کل بھی, کل 11 ہے, اور کل اعمال بھی بتاؤں گا آپ کو 12 کے دن کرنا کیا ہے. پہلی دفعہ آیا ہوں 13 رجب میں یہاں پہ, اس لیے کہ ہر سال میں نجف اشرف میں پڑھتا ہوں جشن, لیکن آپ کی پہلی مرتبہ یہاں انڈیا میں ہوں 10-12 سال کے بعد. تو 12 اتنی امپورٹنٹ ایک دن آنے والا رات میں, پھر آپ 12-13 رجب کے بعد پھر یہ بولنا نہیں, یار میں پریشان ہوں, یار میں مصیبت میں ہوں, میری دعا قبول نہیں ہو رہی, تکلیف میں ہوں, پھر نہیں بولنا. اللہ نے تم کو وہ دن, وہ رات اور دن دے رہا اللہ تم کو. ایک سال کے بعد آنے والا ہے بھی, کل کی مجلس ویری امپورٹنٹ. نیٹ پہ نہیں آئے گی کل کی مجلس, آپ کو یہاں آنا پڑے گا. سمجھ میں آئی؟ کل انشاءاللہ میں بتاؤں گا 12 کے دن کیا کرنا ہے, اور 12 کو بتاؤں گا 13 کے دن کیا کرنا ہے انشاءاللہ. تو کل کی ویری امپورٹنٹ, کل مجلس پڑھوں گا, مصائب پڑھوں گا, اس لیے کہ مصائب پڑھے تو دل کو ذرا سکون بھی ملتا ہے, گناہ معاف ہوتے ہیں نا, ایک آنسو نکلتا ہے. ٹھیک 10 بجے انشاءاللہ. بس میں دعا کرتا کہ اللہ نوے امام کا واسطہ, امام محمد تقی جواد کی آج برتھ ڈے تھی, سالگرہ تھی, تو اللہ اس سالگرہ کی مبارکباد ہم لوگ آج یہاں ایسے دے رہے اس مسجد میں امبا چوک پہ. 3 مرتبہ آپ لوگ باواز بلند سلوات پڑھنا, یہ برتھ ڈے کا گفٹ دے رہے ہم نوے امام کو. برتھ ڈے کا گفٹ ہے نوے امام کو باواز بلند. اللہم صلی علی محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد وآل محمد, وعجل فرج. اللہ ہماری یہ مختصر سا گفٹ تحفہ میرے نبی امام کی بارگاہ میں قبول ہو جائے. سمجھ کے آمین بولو یار, سمجھ کے آمین بولو. پروردگار تیرے اس محبوب ترین بندے کا واسطہ, سلسلہ نبوت کے دوسرے محمد کا واسطہ, امام جواد کا واسطہ, اللہ یہ ہماری مختصر سی محفل کو قبول کر لے. یہ محفل بی بی زہرا, مظلوم بی بی زہرا کی بارگاہ میں قبول ہو جائے, اور ہمارا نام بھی لکھ دے ان لوگوں میں کہ جنہوں نے نوے امام کی محفل برپا کی. اللہ جو جو رزق کے پرابلمز میں ہیں, تجھے نوے امام امام محمد تقی جماعت کا واسطہ ان کے رزق کے دروازے کھول دے, جو مخروض ہے ان کے قرضوں کو ادا کر دے. اللہ تو ہم کو رزقاً واسعاً حلالاً طیباً عطا فرما. پروردگار جنت البقیع, جنت المولا, جناب حمزہ اور اہل بیت کی خبروں پہ سایہ کر کے روشن کر دے. سیریا میں سیدانیوں کے روزوں کی حفاظت فرما. اس وقت عراق ایران کے حالات کووڈ کی وجہ سے اور پوری دنیا میں پریشان ہے, اللہ جلد سے جلد اس بیماری کو, اس وبا کو, اس وائرس کو ہم سے دور کر دے. آج کی اس رات کا واسطہ, رجب کا واسطہ, پروردگار میرے مولا کا واسطہ, آنے والی راتوں کا واسطہ, اللہ یہ دعاؤں کی قبولیت کی راتیں ہیں. پروردگار جہاں جہاں میرا مولا حسین کا چاہنے والا ہے اس بیماری سے مبتلا ہے, کئی لوگ اس وقت بیمار ہیں, کوئی کووڈ کا پیشنٹ ہے, کوئی کینسر ہے, کوئی ہزار چیزیں ہیں, میں سارے بیماروں کے لیے نوے امام کا واسطہ دیتا, امام محمد تقی جواد اسلام کا, بیمار کربلا, بیمار مدینہ کا واسطہ, سارے بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرما. جو بیماریاں ہمارے جسموں میں اس کو دور کر دے, ہر آنے والی بیماری سے محفوظ رکھ. اللہ تو کسی کا محتاج نہیں بنانا سوائے تیرے اور محمد اور آل محمد کا.
پروردگار ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے، جو بزنس کر رہے ہیں ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما، جو جاب کر رہے ہیں ان کی جابز میں برکت عطا فرما، فرزند زہرا میرے امام زمانہ کو سلامت رکھ، ان کے صدقے میں حشیان حیدر کرار اور محبان آل محمد کو سلامت رکھ۔ پروردگار ہم کو توفیق دے کہ ہم تیرے دین کی تیرے بندوں کی خدمت کر سکیں، تو ہم میں سے ریاکاری کو غرور کو تکبر کو نکال دے، تو ہم کو عبد صالح بنا دے۔ پروردگار ہمارے سارے مرحومین کے درجات کو بلند فرما، جن لوگوں نے ان پانچ مجالس میں کے سپانسرز ہیں، اللہ ان کے رزق میں برکت دے، ان کے مرحومین کے درجات کو بلند فرما، میرے امام کے ظہور میں تاجیل فرما، ہم سب کو امام کے ناصروں میں شمار فرما۔ ایک سورہ فاتحہ جو یہاں جماعت ہے، جماعت کے سارے مرحومین، اپنے اپنے سارے مرحومین، جتنے ہم سب کے والدین جن کے گزر گئے وہ لوگ، اور آپ کے حاجی ناجی ان کے لیے بھی سورہ فاتحہ، اور جس کی آج پہلی رات ہے، اور تمام ہمارے علماء ذاکرین مجتہدین ماتمدار مرجع عالم سب کے لیے سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔